नमस्कार दर्शक बंधु गुड मॉर्निंग दर्शक बंधु आज ये वीडियो रे आपण माने जानू पाइबे आज सकाळ 15टी गुरुत्वपूर्ण खबर। तब दर्शक बंधु आसंतु जानिबा कोन रहिछि एही संपूर्ण खबर बास्ता पूर्व वीडियो को लाइक करबा सहित आगु को एही पर वीडियो देखौ चाहुथिले सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाइ रखिबे एवं आपण एही वीडियो केउ जिल्ला देखुछंती कमेंट करी जणेबा को भूलिबे नाही। खबर नंबर 1 राज्य रे काळ बैसाखी वर्षा नै सतर्क कराइला आंचलिक पाणीपाग विभाग। काळ बैसाखी प्रभाव रे घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा हेबा नै संभावना रही तेणु एने 19टी जिला को सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। एही समय 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार अनुमान करा जाउछि। एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र भुवनेश्वर पक्षरु सतर्क सूचना जारी दिया जाइछि। राज्य रे 19टी जिले में काला बैसाखी संभावना रही यह प्रभाव में मालकानगिरी कोरापुट रायगढ़ गजपति कंधमाल गंजाम बौद्ध नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल अनुगुल जाजपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर मयूरभंज घड़घड़ी में बिजुली संभावना रही। काला बैसाखी समय जनसाधारण को बाहर थिले निरापद स्थान को आसवाक परामर्श दी जाइछि। खबर नंबर 2 ओडिशा रे नुआ मुख्यमंत्री हेबे वरिष्ठ बीजेपी नेता तथा केन्दुझर विधायक मोहन माझी। से आज अपराह्न 4:45 रे ओडिशार मुख्यमंत्री भावे शपथ नेबे। शपथ पाठ उत्सव रे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आरंभ करी अनेक केंद्र मंत्री और बीजेपी शासित राज्यर मुख्यमंत्री माने जोग देबे। मोहन माझी केन्दुझरु एकथर क्रमागत भावे चतुर्थ विजय हासिल करिसेंती। सेहिपरि से जने आदिवासी नेता भावे बेस परिचित। खबर नंबर 3 आज भारतीय बाजार में 22 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 10 टंका कमी 65,690 टंका होइथुवा बेले 24 कैरेट सुना मूल्य 10 ग्राम प्रति 71,660 टंका रही। ओडिशा राजधानी भुवनेश्वर में सुना दाम बढ़ी। 22 कैरेट और 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 65,690 टंका और 71,660 टंका रही। देशर प्रमुख सहर मानकर भी सुना दर बढ़ी। मुंबई में 22 कैरेट और 24 कैरेट सुनार मूल्य 65,850 टंका और 71,840 टंका थिबा रेकर्ड होइथिबा बेले राजधानी दिल्ली रे एही दर यथाक्रमे 66,000 टंका एवं 71,990 टंका रही। खबर नंबर 4 जून 30 जाए सरकारी कर्मचारी को छुट्टी मना एने विभागीय सचिव और जिलापाल मानकु चिट्ठी मिली। साधारण प्रशासन विभाग एससीएस पक्षरु चिट्ठी है नुआ सरकार होउतबारु विभिन्न स्तर रे कार्यक्रम चलिबो सेतिपई 30 पर्यंत कहारी को छुट्टी न देबाकू निर्देश दिया जाइछि। हेडक्वार्टर न छाड़िबाकू मध्य अधिकारी को निर्देश दिया जाइथिला। एमिति कि सरकारी छुट्टी दिन रे भी अनुपस्थित रहिबाकू कुहागला। खबर नंबर 5 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तृतीय पाळीर प्रथम कैबिनेट बैठक अनुष्ठित होइछि। बैठक में प्रधानमंत्री बड़ घोषणा करिसेंती। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामांचल एवं सहरांचल गृह मानक पई आउ 3 कोटी घर निर्माण करबाकू लक्ष्य रखा जाइछि बोली मोदी सरकार प्रथम कैबिनेट निष्पत्ति निया जाइछि। एहा पूर्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाषी को बड़ उपहार देइछंती। सोमवार प्रधानमंत्री किसान निधि 17तम किस्ती रिलीज करिया पई पीएम मोदी एक फाइल दस्तखत करिसेंती। एहा द्वारा 9.3 कोटी चाषी को उपकृत हेबे। एहा प्राय 20,000 कोटी टंका बंटन करा जिवो। खबर नंबर 6 भारत में 2030 सुधा 10 कोटी रु अधिक नुआ चाकरी सृष्टि करिवार क्षमता रही। मोदी 3.0 को शिल्प संगठन आगामी 100 दिन रे एजेंडा पाई 10 महत्वपूर्ण पॉइंट परामर्श करिछि। PHDCCI मंगलवार दिन कहिछि जे भारत में 2030 पर्यंत 10 कोटी रु अधिक नुआ चाकरी सृष्टि करिवार क्षमता रही। शिल्प संगठन कहिसेंती जे भारतीय अर्थव्यवस्था 3.3 ट्रिलियन डॉलर को आगामी 2030 रे जीडीपी सहित जोड़िबारे। खबर नंबर 7 सूचना और प्रसारण मंत्रालय पक्षरु अंतरराष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान 2024 रे घोषणा करा जायछि। चलित वर्ष एही पुरस्कार तृतीय संस्करण प्रदान करा जिवो। भारत और विदेश रे योगर वार्ता प्रचार प्रसार करिबा गणमाध्यम सकारात्मक भूमिका और दायित्व को सम्मान जणाई मंत्रालय पक्षरु 2019 जून ठारू अंतरराष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान पुरस्कार प्रदान करा जाय आसुछि। अंतरराष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान 2024 अधीन रे 3टी वर्ग छापा टेलीविजन एवं रेडियो आदि क्षेत्र में 22टी भारतीय भाषा और इंग्राजी रे मोट 33टी सम्मान प्रदान करा जिवो। खबर नंबर 8 केंद्र में क्रमागत तृतीय थर पर मोदी सरकार क्षमता को आसी। यापर उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एक्शन मोड को आसी। योगी आदित्यनाथ अध्यक्षतार अनुष्ठित होइथिबा बैठक में यूपी कैबिनेट 41टी प्रस्ताव उपरे मोहर लगा जाइछि। वर्तमान यूपी रे ट्रांसफर पॉलिसी मध्य पारित करा जाइछि। एणिकी राज्य में बहु संख्यक सरकारी कर्मचारी को ट्रांसफर करा जाय पारिबो। दिल्ली लखनऊ पहुंचाइबा परे मंगलवार योगी आदित्यनाथ मंत्रिमंडल बैठक करथिले। खबर नंबर 9 निर्वाचन पूर्व पियाज दाम उपरे लगाम लगाइबा पई सरकार रप्तानी उपरे रोक लगाई देथिले किंतु एबे 2 सप्ताह हेबो पियाज दाम
30-50% बढ़ी। अन्यपटे व्यापारी माने पियाज महजुद रखी कृत्रिम अभाव सृष्टि करुछंती बोली चर्चा हेउछि। जून पर बाजार को आसुथबा पियाज चाषी और व्यापारी पाखरे पूर्व महजुद थिबा पियाज आसे। चलित वर्ष वर्षा कम हेबा हेतु रबी फसल कम हेबा अनुमान करा जायछि। तबे आगुकू पियाज दाम आहुरी बढ़ियो बोली कुआ जाउछि। खबर नंबर 10 भुवनेश्वर में पेट्रोल लिटर प्रति 100 टंका 97 पैसा रहिता बेले डीजेल मूल्य रही 92 टंका 55 पैसा। राजधानी दिल्ली में पेट्रोल मूल्य लिटर प्रति 94 टंका 72 पैसा रहिता बेले डीजेल मूल्य भी 94 टंका 72 पैसा रही। अन्य सहर गुड़िक प्रायतः दाम कौन परिवर्तन होना। मुंबई में पेट्रोल दर 104 टंका 21 पैसा रहिता बेले डीजेल रही 92 टंका 15 पैसा। खबर नंबर 11 बातिल है प्रधानमंत्री रोड शो। बुधवार राजधानी भुवनेश्वर में प्रधानमंत्री रोड शो अनुष्ठित होता हेले सूचना मिली कि आसंता काली रोड शो बातिल करा जायछि। मंगलवार भाजपा राज्य कार्यालय में विधायक दल बैठक 4:30 मिनिट्रे अनुष्ठित होगाकू जाउछि। तेबे प्रधानमंत्री मोदी अपराह्न 4टारे जयदेव बिहारू जनता मैदान पर्यंत रोड शो करिवार कार्यक्रम रहितला। एहा परे 4:45 रे जनता मैदान में अनुष्ठित शपथ ग्रहण उत्सव में जोग देइथान्ते हेले मोदी रोड शो कार्यसूची को बातिल करा जायछि। खबर नंबर 12 आसंता 17 रे खोलिबो स्कूल सप्ताह पूर्व हेबो प्रस्तुति। श्रेणी गृहरु नहीं शौचालय परिष्कार करने को निर्देश रही। समस्त डीईओ को विद्यालय गणशिक्षा विभाग निर्देश श्रेणी गृह कैंपस सफा करने सहित कटाजिबा अनावना घास जांच एवं मध्याह्न भोजन सामग्री पानीय जल को गुरुत्व दिज्व। स्कूल खोलिबार दिनक पूर्व आसवे पाचिका और सहायिका बोली जଣାपड़ी। खबर नंबर 13 एचडीएफसी ग्राहकों पर खुशी खबर। जदि आपण बैंक रु ऋण नेबाकू चिंता करुचंती किंबा ऋण नेउचंती तेबे आपण मानकू जणाइबा चाहूछु बैंक एहार एमसीएलआर संशोधन करिछि। बैंक एमसीएलआर कम करिछि। एमसीएलआर से परिवर्तन पर समस्त प्रकार ऋण सुध हार रे परिवर्तन हेबो जेपरि कि घर ऋण कार ऋण व्यक्तिगत ऋण एवं शिक्षा ऋण इत्यादि। ग्राहकों ऊपर ईएमआई भार मध्ये ह्रास पाइबो। नूतन हार जून 7 2024 अर्थात शनिवार ठारू कार्यकारी होइछि। खबर नंबर 14 रेगुलर एवं एक्स रेगुलर पिलांको पई युक्त 2 परीक्षा ऑनलाइन आवेदन तारीख घुंचीथिबा जଣାपड़ी। उच्चशिक्षा विभाग परीक्षा नियंत्रण डॉक्टर प्रशांत कुमार परिड़ा एने सूचना दी। सूचना अनुसार अनेक अनुष्ठान प्रस्ताव और छात्र छात्री प्रतिनिधि को जत्न सहित विचार करने पर यह ऑनलाइन आवेदन तारीख वृद्धि करा जायछि। तेबे छात्र छात्री माने 13/6/2024 तारीख पर्यंत ऑनलाइन आवेदन करें। खबर नंबर 15 ओडिशा रे भाजपा सरकार आसिले श्रीमंदिर चारिद्वार और रत्न भंडार खोल दलर तुंग नेता माने निर्वाचन प्रचार समय प्रतिश्रुति देते। संप्रति राज्य में भाजपा एकक संख्यार गरिष्ठ दल भाव उभा हेबा परे सरकार गठन करने को जाउछि। तेणु श्रीमंदिर चारिद्वार रत्न भंडार खोल भक्तों मन में आशा संचार होइछि। एभली स्थिति रे श्रीमंदिर चारिद्वार खोलिबा नै स्थिति समीक्षा करा जायछि। तब दर्शक बंधु यह आज सकाळ ताजा 15टी खबर निहाती भाव जाना पाइले। वीडियो को लाइक करंतु। नुआ वीडियो देखा चाहते सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाई रखिए।